छतरा भी काफ़ी ज़्यादा शोर कर रहा था, ये मुझे देख छतरा ज़्यादा चुप कर गया। अब तो आज इसने अचानक से अपनी संगली तोड़ ली है। वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। आज का व्लॉग जो स्टार्ट करते हैं जी। माशाल्लाह से हम मिनी ज़ू में आ चुके हैं और शाम का टाइम भी हो चुका हुआ है और आज काफ़ी ज़्यादा सर्दी थी जिसकी वजह से आज सुबह से जानवर मैंने बाहर नहीं निकाले थे, लेकिन रात की डाइट डालने के लिए मिनी ज़ू में आ चुके हैं हमें। मैंने ये माशाल्लाह से सुबह से यहाँ पर खोल दिए हुए हैं, ये मैंने बंद नहीं किए थे सुबह से खोले हुए हैं और माशाल्लाह से हमारे इन वाले बिजनेस ने एक अंडा ले कर दिया हुआ है। ये देखें, ये दोबारा से एक अंडा इसने ले किया है, तो मैंने ये सुबह साइड पे ये लगा दिए थे इसके, इसलिए तो इन्होंने अभी तक कोई अंडा ले नहीं किया। इन वाले पिजन्स ने, ये वाले पिजन्स ने अभी तक कोई अंडा ले नहीं किया होगा। ये भी इंशाल्लाह जल्दी कर देंगे अंडा ले वगैरह। अभी जैसे ये फीमेल छोटी है इसलिए इसने कोई अंडा ले नहीं किया। तो हमारी बाकी ये ब्लैक वाली फीमेल बैठी हुई है अंडा पर, तो मेल इसका पास कर रहा है इसके। बाकी ये वाले सभी मेल्स ठीक हैं, हमारे पेयर्स ठीक हैं पिजन्स के। फीमेल का देखते हैं नीचे एक अंडा या दो अंडे हैं। तो माशाल्लाह इसने दो अंडे ले कर दिए हैं, दोनों अंडे। तो ये पेयर कैसे आपस में लड़ रहा है, ये वाला मेल और ये वाला मेल। दो अंडे माशाल्लाह दोनों इसने ले कर दिए हैं ये पेयर ने, अल्हम्दुलिल्लाह। मेल हमारा ठीक है माशाल्लाह से। बाकी इनको रात की डाइट डाल दी। ये मैंने डक सुबह को खोल दी थी, डक जरा घूम फिर रही है यहाँ पर अच्छे से। उन्होंने आज अंडा वगैरह कोई नहीं दिया, लेकिन यहाँ पर घूम रही है अच्छे से। रोनो ये बैठा हुआ है, रोनो की इस साइड पे मैंने ये केज लगा दिया। ये वाला फ्रेम मेरे पास पड़ा हुआ था कि रोनो यहाँ से बाहर निकल आता था। चुनू मुनू ये घूम रहा है। बाकी ये वाली हमारी बकरियाँ सारी ठीक हैं, इनको भी रात की डाइट वगैरह डालते हैं। ये घूम रही है, तीन ये हैं, इनको हमने रात की डाइट डाल दी है। तो माशाल्लाह बकरी खाने लगी हुई है रात की डाइट। तो बकरी का बच्चा ये देखें माशाल्लाह से चुनू मुनू घूम रहा है यहाँ पर। ओए ये देखें, डक्स को अब हमने यहाँ इस वाले केज में से इस वाले केज में वापस शिफ्ट करना है मास्टर केज में। डक्स के पहले मास्टर केज में छोड़ते हैं हम। डक्स को मैंने इस केज में वापस छोड़ दिया हुआ है और डक्स आ गई हुई हैं सारी अंदर। तो मज़ीद इनको भी रात की डाइट वगैरह डाल देते हैं साथ में। माशाल्लाह से मैंने इनको रात की डाइट डाल दी हुई है। डाइट अपना खा रहे हैं सभी जानवर। डक्स अभी साइड पे बैठी हुई है, डक्स ने भी खा रहे, बाकी सभी जानवर खा रहे हैं अपना डाइट वगैरह खा रहे हैं। इनको भी माशाल्लाह रात की डाइट डाल दी है। ये पेड़ तो अपना खाने लग गया है, लेकिन इस पेड़ के पाँव में शॉपर फंसा हुआ है, शॉपर निकालते हैं। तो माशाल्लाह से इसके रात की डाइट डाल दी है। बकरी पानी वगैरह पी रही है अपना। तो माशाल्लाह से इसको दाना वगैरह डाल दिया हुआ है। तो मेल को निकाल के इस केज में बंद करते हैं। तो माशाल्लाह से इन सबको उनके केज में वापस बंद कर दिया। कपड़ा वगैरह आगे करते हैं, इन सबको वो वापस बंद करती है माशाल्लाह से। चलते हैं घर में जाकर छतरे जानवरों को देखते हैं और आज की डाइट वगैरह डालते हैं कि वो जानवर माशाल्लाह सभी ठीक ठाक है। ये मैं अभी भी फारिग हो गई मिनी ज़ू से छत पर आया हूँ जानवरों को आज की डाइट वगैरह डालने के लिए। और एक काफ़ी ज़्यादा बुरा काम हो गया छत के ऊपर, आपको दिखाता हूँ। ने आज अचानक से अपनी संगली तोड़ ली है, ये घूम रहा है। तो इसने आज बाकी जानवरों पर हमला कर दिया है रैबिट्स के ऊपर। तो एक रैबिट इसने ये मार दिया, तो ये बाकी अंदर के इसने ये मनाजिर कर दिए हैं। देखें ये क्या इसने हाल कर दिया अंदर का। और अंदर इसने एक ये रैबिट मार दिया, एक ये वाला रैबिट मार दिया, एक रैबिट की फीमेल ये मार दी इसने अचानक से पता नहीं से क्या हो गया ऐसा। चिक्स तो हमारे माशाल्लाह सभी ठीक हैं, लेकिन जेरी ने आज हमारे रैबिट्स वगैरह मार दिए हैं। छतरा भी काफ़ी ज़्यादा शोर कर रहा था, ये मुझे देख छतरा ज़्यादा चुप कर गया। अब तो आज इसने अचानक से अपनी संगली तोड़ ली है, जिसकी वजह से इसने सारे जानवरों को ना रैबिट्स को मार दिया है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि अब इसका हम क्या करें। एक तो दिल कर रहा है ऐसे हम दे हैं गाँव वगैरह में छोड़ दें, क्योंकि ये छत के रखने के काबिल नहीं है। ये अचानक से मतलब कि जब ये खुल जाता तो एकदम
जब ये ओपन होता है तभी ये ऐसा काम करता है, वरना ऐसा कुछ भी नहीं करता। पहले नहीं इसने कभी भी ऐसी हरकत की, लेकिन इसने आज अचानक इसे पता नहीं क्या हुआ, इसने खेलते खेलते किसी भी रैबिट को इसने ज़ख्म नहीं पहुंचाया, सिर्फ एक ही रैबिट को इसने ज़ख्म पहुंचाया है। बाकी तो सभी रैबिट्स ठीक हैं हमारे। अब रैबिट्स को करते हैं इकट्ठा। ये देखें, इसने अचानक से 4 के 4 रैबिट मार दिए हुए हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बाकी चिक्स वगैरह सभी ठीक हैं। चिक्स वगैरह को ये कुछ भी नहीं कह रहा, क्योंकि चिक्स वगैरह को एक बार इसने ऐसे किया था तो सब मैंने ना ऐसे काफ़ी ज़्यादा मारा भी था, जिसके बाद इसने चिक्स वगैरह को तंग नहीं किया है। इसे भी इसने ना वैसे एक रैबिट को इसने बस मारा है कि इसकी ज़ख्म वगैरह किया है। बाकी रैबिट्स को उसने ना वैसे डरा के मार दिए, डरा के खेल खेल में इसने बाकी रैबिट्स को मारा है। तो एक हमारी मुर्गी अंदर बैठी हुई है, डर के मारे, रैबिट की डर के मारे बैठी हुई थी। तो बाकी एक मुर्गा ये है। तो बाकी चिक्स वगैरह तो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह सारे ठीक हैं। छतरे की इसने खाने वाली फुल्ली उल्टी की हुई है। छतरे ने भी पट्टे वगैरह खाए हैं आज, लेकिन कम ही खाए हैं। तो इसका हमने थोड़ी देर के लिए खोला है कि ये क्या करता है। ये भी काफ़ी ज़्यादा डर गया था टोक से, जैडी से। ओए देख रहा है अभी भी। जैरी तो केज के अंदर जाकर बैठ गया वो अपने पुराने बड़े केज में। जैरी को हम यहाँ पर वैसे रहने देंगे खुला ही, बंद नहीं करेंगे अभी से, क्योंकि जो से नुकसान कर दिया वो तो हो गया हुआ है। नुकसान के साथ साथ वैसे भी इसने 4 जानवरों को वैसे ही जद कर दी। छत की खूबसूरती थी काफ़ी ज़्यादा, इससे शौक भी था, लेकिन अब इसका हम क्या कर सकते हैं। चिक्स वगैरह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे यहाँ पर ठीक हैं। चिक्स वगैरह हम इसने हमारा कोई भी ज़ख्मी नहीं किया। पिजन्स माशाल्लाह, पिजन्स को देख लेते हैं। माशाल्लाह पिजन्स हमारे सभी ठीक हैं, अंडे पे बैठे हुए हैं। तो ये 2 अंडे हैं यहाँ पर पड़े हुए, लेकिन इन अंडों में बच्चे नहीं बने। ये देखें, इसमें कोई भी बच्चा नहीं बना हुआ, बिल्कुल अंडा साफ़ है अंदर से। ये देखें, अंदर से बिल्कुल अंडा साफ़ है, इसके अंदर कोई भी अंदर बच्चा नहीं बना हुआ है इसके। तो ना इस अंडे में बना है, तो ना इस अंडे में बना हुआ है इसके अंदर बच्चा कोई। तो मज़ीद हम इस वाले अंडों को ना सुबह यहाँ से चेंज कर देंगे, लगे हुए अंडे इसके नीचे ला कर रख देंगे। अंडे हम ज़ाया कर देंगे दोनों। तो बाकी माशाल्लाह अंदर सभी पिजन्स ठीक हैं हमारे, सभी पिजन्स सर भी चलेंगे। इनको डाइट वगैरह डालते हैं। जैरी को माशाल्लाह से बाहर वॉक के लिए लेके आए हैं। जैरी घूम रहा है। जैरी जैरी जैडी ओए, जैडी इसकी वॉक मुकम्मल हो चुकी हुई है। ओए काफ़ी ज़्यादा एक्सरसाइज करने के बाद अब आया है ये। इन वाले पिजन्स को भी रात की डाइट डाल दी है, खाने लग गए माशाल्लाह सभी पिजन्स। तो इनके दोनों चिक्स वो बैठे हुए हैं, एक पेड़ के देखते हैं कहाँ पर बैठे हुए हैं। तो एक पिजन का चिक्स ठीक है, तो एक इसका चिक्स मर गया हुआ है। फीड तो इसने फुल की हुई है, लेकिन मर पता नहीं कैसे गया अचानक से। माशाल्लाह से ये भी दोनों चिक्स ठीक है, दोनों फीड भी ठीक की हुई है अंदर। सभी के बोटों में फीड है। इस वाले के फीड भी सही है, अच्छी है फीड, लेकिन इसे अचानक से पानी हो क्या गया इससे चिक्स को इसके। माशाल्लाह ये सभी ठीक हैं। तो माशाल्लाह से इसे बांध दिया वैसे ही वापस जगह पर। तो बाकी माशाल्लाह सभी जानवर ठीक ठाक हैं। चिक्स को अंदर वापस बंद करते हैं। अभी 4 रैबिट्स को मार दिया है, तो एक पिजन्स का बच्चा मर चुका है। काफ़ी ज़्यादा दुख वाली बातें हैं, मतलब कि दुख काफ़ी ज़्यादा हुआ है मुझे
कि रैबिट्स काफ़ी छोटे छोटे थे जब मेरे पास आए, लेकिन यहाँ पर बड़े वगैरह हुए हैं। लेकिन आज जेरी ने इन्हें मार दिया है। जेरी ने बाई मिस्टेक कैट समझ के मार दिया उन्हें, वरना जेरी ने अगर मारना होता तो जो चिक्स भी यहाँ पर छत पर थे ये मारता नहीं, लेकिन मार दिया। लेकिन आज इसने फिर भी काफ़ी ज़्यादा दुख भी हुआ। वीडियो करते हैं, मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।